आदाब दोस्तों, मैं मोहम्मद मनीर आलम आपका स्वागत है हमारे YouTube चैनल पर, जिस पर दवाइयों के बारे में जानकारी दी जाती है। तो आज हम जानेंगे सोलविन डीएक्स कफ सिरप के बारे में। सोलविन डीएक्स कफ सिरप 50 ml और 100 ml के पैक में पाया जाता है। सोलविन डीएक्स कफ सिरप 100 ml का मूल्य आज के तारीख में 113 रुपये 90 पैसे है और इसे इप्का लेबोरेटरी लिमिटेड द्वारा बनाया जाता है और ये हर मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल जाता है। तो दोस्तों, अब जान लेते हैं इसके कंटेंट्स के बारे में। इसमें 3 तरह के कंटेंट मिला हुआ है। ईच 5 ml डेक्स्ट्रोमेथोफॉर्मेन हाइड्रोब्रोमाइड 15 mg, फेनाइल फेरिन हाइड्रोक्लोराइड 5 mg, क्लोरफेनेरामाइन मेलिएट 2 मिलीग्राम। सोलविन डीएक्स कफ सिरप इंट्राइक कफ सिरप है, यानी ये सूखी खांसी में ज़्यादा लाभदायक है। सूखी खांसी से परेशान रहना, लगातार खांसी आना, गला और छाती जाम लगना, गले में कफ फंसा फंसा लगना, बार बार खांसी आने के बाद भी बलगम न निकलना, इन सब परेशानियों को ठीक करने के लिए सोलविन डीएक्स कफ सिरप यूज किया जाता है। इसके अलावा क्लोरफेनेरामाइन 2 मिलीग्राम मिला होने के कारण सोलविन डीएक्स कफ सिरप नाक बहना, छींक आना, गले में खराश होना, गले में सुसुरी होकर खांसी आना, सोलविन डीएक्स इस कारणों से होने वाले परेशानियों को भी ठीक करने के लिए यूज किया जाता है। आप देख सकते हैं सोलविन डीएक्स शुगर फ्री कफ सिरप है। तो ये शुगर पेशेंट भी किसी परेशानी के से यूज कर सकते हैं। दोस्तों, अब जान लेते हैं सोलविन डीएक्स कफ सिरप का डोज क्या है। तो यह 18 ईयर्स 18 साल से ज़्यादा उम्र वालों के लिए 10 ml करके दिन में 3 बार बिना पानी के लिया जाता है और 12 साल से लेकर 18 साल तक के उम्र वालों के लिए 7.5 ml करके दिन में 3 बार बिना पानी के लिया जाता है और 7 साल से लेकर 11 साल तक के बच्चों के लिए 5 ml करके दिन में 3 बार बिना पानी के लिया जाता है और 3 साल से लेकर 6 साल तक बच्चों के लिए 2.5 ml करके दिन में 3 बार लिया जाता है बिना पानी के। बॉडी वेट के अनुसार भी डोज कम या ज़्यादा हो सकता है, ये किया जा सकता है। दोस्तों, हम जान लेते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में। सोलविन डीएक्स कफ सिरप का साइड इफ़ेक्ट्स ज़्यादा तो बिल्कुल नहीं है, लेकिन किसी में कभी कभी देखा जा सकता है, जैसे बोमी होना या बोमी जैसा लगना, लेजीनेस थकावट जैसा लगना, नींद जैसा लगना। तो ऐसा सिम्टम दिखाई दे तो दवा को तुरंत रोककर नज़दीकी डॉक्टर से सलाह लें। अल्कोहल का सेवन न करें। सोलविन डीएक्स कफ सिरप लेने के बाद अगर लेजीनेस या नींद जैसा सिम्टम दिखाई दे तो मशीन ऑपरेट न करें और वाहन को न चलाएं। इन प्रेगनेंसी या ब्रेस्ट फीडिंग मदर अकॉर्डिंग टू डॉक्टर्स एडवाइस ही इस सिरप का यूज करें। कोई भी दवा लेने से पहले अपने नज़दीकी विशेषज्ञ का सलाह अवश्य लें। ये वीडियो बनाने का मकसद है जानकारी को बढ़ाना, नॉलेज में इजाफा करना। उम्मीद करते हैं ये जानकारी आपको पसंद आया होगा। अगर इस वीडियो से आपको कुछ भी जानने और सीखने को मिला है तो औरों को शेयर करें। थैंक यू वॉचिंग दिस वीडियो। गुड हेल्थ, हैप्पी लाइफ।